हवा में हिरण के सींगों को छोटे छोटे टुकड़ों में काटा जाता है, फिर इन्हें बहते हुए निर्मल पानी में कुछ दिनों तक भिगोया जाता है ताकि हर जरा सी गंदगी और गंध मिट जाए, जिसके बाद इन टुकड़ों को उबाला जाता है। धीरे धीरे इनसे निकलता है एक प्राकृतिक जिलेटिन, जो बनता है सबसे मजबूत और शुद्ध हिरण सींग की गोंद। इसी बीच एक भट्टी में चीड़ की लकड़ी जलती रहती है। उसके ऊपर रखे मिट्टी के बर्तनों पर धीरे धीरे जमने लगता है उसका काला धुआं, जो बदल जाता है शुद्ध काजल समान कालिक में। कई दिनों तक इसे एकत्र किया जाता है, फिर धोकर उसमें सारी अशुद्धियां अलग की जाती है। नीचे मैल बैठ जाती है और ऊपर तैरती खालिश कालिक में। अब इस शुद्ध कालिक में मिलाई जाती है हिरण सींग की गोंद, नारियल का तेल, मोती का चूर्ण, बोरनियोल, कस्तूरी और सिंदूर। इन्हें बार बार गूंथा जाता है, सैकड़ों बार कूटा जाता है, फिर हाथों से आकार देकर सुखाया जाता है, जिसे कहते हैं नेचुरल इंक स्टिक। सदियों पुरानी फिर भी आज तक बेमिसाल एक ऐसी कला जो समय को भी मात दे दे।